بسم الله سر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الأنصار أنه قال عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله اللهم صل على محمد وآل محمد قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام قال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوقا فقلت له إذك بالله يا بتاه من الزوق فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء لماني فغطيني به فأتيته بالكساء لماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له كأنه البدر في ليلة تمامه وكمامه اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت أنا من نجدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك قد قل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت أنا من جدك وأقعك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء وقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك وَدَقَلَ مَا هُمَا تَهَتَ الْكِسَائِ اللَّهُمَا اسْفَلِ عَلَى مُحَمَّدِ وَعَلِ مُحَمَّدِ فَأَقْبَلَ عِنْدَ ذَلِكَ بِالْحَسَنِ عَلِي بْنِ عَبِي طَالِبِ اللَّهُمَا اسْفَلِ عَلَى مُحَمَّدِ قَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا بِنْتَ رَسُولَ اللَّهِ وَقُلْتُ عَلَيْكَ السَّلَامُ يَا أَبَا الْحَسَنِ وَيَا أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة عقيب ابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولدك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب الغاي قد أذنت لك قد قل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد أذنت لك قد قلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وما بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن حول أهل البيت وقاستي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي
يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسائي اللهم صل على محمد وآل محمد وقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكسائي فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد قال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله وقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لي بأن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي باسني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة نجيم ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة فهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا وقال علي نزم الله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي باسني بالحق نبي واستفاني بالرسالة نجيم ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيعتنا ومحبينا وفيه مغموم إلا وفرج الله همه إلهي آمين ولا مغموم إلا وكشف الله غمه إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته إلهي آمين وقال علي نزم والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآل محمد سلوات اللهم صل على محمد وآل محمد آج موسی رضا کا ماتم ہے آٹھویں پیشوا کا ماتم ہے جس پہ رویا غریب کرب و بلا آج اس رہنما ماتم ہے
जहर अंगूर में दिया जिसको उस असीर बला का मातम है, जो गरीब दयार बेकस्ता उसी दर्दाशना का मातम है। आठवा था जो मेरे दीने मुबी उसी शमशुजहा का मातम है। रोने वाला न था कोई जिस पर आज उसी बेनवा का मातम है। ऐ तकी जिस कदर है बाबे अता उसी हाजत रवा का मातम है, उसी हाजत रवा का मातम है। आज मूसी रजा का मातम है, आठवें पेशवा का मातम है। सलवात اللهم صل على محمد وآل محمد सलवात मोमिनीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मोमिनीन, आप सब लोगों से मारूज़ा है, एक जवान बच्चा ज़ैन हैदर जो काफ़ी बीमार था, उसका इंतकाल हो गया कल। 17 साल का था बेचारा करीब। वो आप सब लोगों से मारूज़ा है, एक सूरह फातिहा ज़ैन हैदर के लिए पढ़ के बख्श दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। मोमिनीन मोमिनात, आप लोगों से माजरत के साथ एक और एक मारुज़ा है। हमारे एक मौलाना थे जो कुरान पढ़ाने के लिए बच्चों को आते थे आशुर खाने में, और उनके खिदमात हौजे में भी थे हैदराबाद में, जो हौजा है मौलाना इब्राहिम का। वो उनका इंतकाल हो गया कल। ग़ुलाम हैदर नाम था उनका। तो उनके लिए भी एक सूरह फातिहा पढ़ के बख्श दीजिए। जजाक अल्लाह जजायरी साहब के हौजे में। सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मोमिनो आज खुरासा में है ताजा मातम, थर थराते हैं फलक से ज़मज़मी लोह कलम, आते हैं आले अबा खाक उड़ाते बाहम, आबिदो बाखरो जाफरो जाना जनाबे कासिम, आबिदो बाखरो जाफरो जनाबे कासिम। मुँह को सब ये हजरत
आंसू से धोते हैं, जमा मैयत के उठाने के लिए होते हैं, जमा मैयत के उठाने के लिए होते हैं। क्या किया खैर के बेजुर्मो खता को मारा, दिलबरे फातिमा शेर खुदा को मारा, जहर दिलवा के गरीब गुरबा को मारा। आज मामून ने मजलूम रजा को मारा, खाक में मिल गया एक और गुले बाग जहरा, गुल हुआ आज खुरासा में चिरागे जहरा, गुल हुआ आज खुरासा में चिरागे जहरा। इस तरह वाकिया है आज करावी ने लिखा, इब्ने हारून ने हजरत को जो ही बुलवाया, आया दरबार में जिस वक्त तो इमामे दूसरा तख्त पर अपने खरीशा को भी बिठलाया, फिर कहा शाह से फरमा ये तो पेश करूं, आपके वास्ते अंगूर में ले रखा हूँ, आपके वास्ते अंगूर में ले रखा हूँ। कहा मजलूम ने मुझको नहीं अंगूर की चाह, किस लिए सामने है तर्स तो जो तूने रखा, किया इसरार जो उसने तो इमामे जीजा, खाके अंगूर को कहने लगे इन्ना लिल्ला। पूछा मामून ने क्या बात है फरमाएगा, सर झुका कर कहा मसमून ने मालूम हुआ, सर झुका कर कहा मसमून ने मालूम हुआ। हाय खाके अंगूरे दगा आए है घर को अपने, खै किए जाते हैं पकड़े हुए सर को अपने, दर्द होता है दबाते हैं जिगर को अपने, याद फरमाते हम खमशी रोपी सर को अपने, सैयदों बेकसो मजलूम गरीबुल गुरबा, मुस्तरब हाल ये है मसमून गरीबुल गुरबा, मुस्तरब हाल है ये मसमून गरीबुल गुरबा। मौत का आ गया चेहरे पे पसीना यारो, गश में है वारिस सुल्तान ने मदीना यारो, आठवां मोहरे नबुवत का नगीना यारो, खाक में मिलता है अहमद का खजीना यारो, दरो दीवार को हसरत से रजा देखते हैं, और उन्हें या से सब आले अबा देखते हैं, और उन्हें या से सब आले अबा देखते हैं। पीती है कभी सर को कभी थर्राती है,
फातिमा इस तरह रोने के लिए आती है, जानिबे अरशे उला रूहे रजा जाती है, बेकसी लाश पे रो रो के ये चिल्लाती है, मौत की हिचकिया अब लेता है दिल भर उसका, चार हम्माल उठाए थे जना जिसका, चार हम्माल उठाए थे जनाजा जिसका, सच है गुर्बत की अजब मौत है ऐ अहले अज़ा, ना कोई मुनसो यावर न दवा है नगजा, बिस्तरे मर्ग पे थे आप तवक्कुल बखुदा, ना कोई पानी पिलाने को दमे आखिर था, वही बेकस है रजा नाज़मे इन्ना लिल्ला, हाँ क्या वक्त है मजलूम पे अल्लाह अल्लाह, हाँ क्या वक्त है मजलूम पे अल्लाह अल्लाह, बाप का पुरसा दो बेटे को तुम अहले अज़ा, जिसको मामू ने खिलवाया है अंगूर दगा, नीलगू हो गया है जिसमें मुबारक जिसका, जिसकी मैयत पे नहीं कोई भी रोने वाला, बेपिदर हो गए मसमूम तकीवा वेला, हाय बेजा हुआ कासिम का बसी मौबा वेला, हाय बेजान हुआ काजिम का वसी محمد. بسم اللہ ان شاء اللہ رحم الله من قرع الفاتحة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وشكره فوض للشاكرين وطاعته نجاة للمطيعين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى سيما السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغزم فربي شبير وشبر قاسم طوبى وسقر
الانزا البتين اللشج المكين العالم المبين الناصر المعين ولي الدين الوالي الولي السيد الرزين الامام الوسي الحاكم بالنس الجلي المخلص الصفي المدفون بالغريب ليس بني غالب مظهر العجائب ومظهر الغرائب والشهاب الثاقب والهزبر الصالب نقطة دائرة المطالب أسد الله الغالب غالب كل غالب ومطلوب كل طالب صاحب المفاقر والمناقم إمام المشارق والمغارب الذي حبه فرز على الحاضر والغائب مولانا ومولى الكونين الإمام الثقلين أبي الحسنين يا صوب الدين وقائد غر المعجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صلوات پر محمد و آل محمد کی بارگاہ میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. ہمارے اس خمسے کا عنوان حیات طیبہ سوشل ڈسپلن اور اخلاق اجتماعی کے عنوان پر گفتگو چل رہی ہے اور آج دوسری مجلس اس عنوان پر. اور پروردگار دو عالم سورہ نحل کی آیت نمبر 97 جس میں ارشاد فرما رہا ہے کہ جو بھی عمل صالح انجام دیتے ہیں چاہے یہ مرد میں سے ہو یا خواتین میں سے ہو اور مومن ہوتے ہیں ایمان والے ہوتے ہیں تو پروردگار انہیں حیات طیبہ عطا کرتا ہے اور انہیں بہترین اجر عطا فرمائے گا روز قیامت میں جو وہ دنیا میں عمل انجام دیا کرتے تھے. ذرا گرامی یقیناً حیات طیبہ بہترین زندگی ایک بہترین سوسائٹی اہل بیت علیہ السلام کے ہی اطاعت اور ولایت کے سائے میں ممکن ہے. جب تک انسان اہل بیت علیہ السلام کے ارشادات اور بیانات کو دل سے نہیں مانے گا اس کی زندگی میں حیات طیبہ نہیں آ سکتی. اس لیے کہ حقیقت میں عمل صالح بہترین عمل ولایت اہل بیت علیہ السلام ہے، اطاعت اہل بیت علیہ السلام. میں ابتدا میں ایک حدیث جو کتاب عیون اخبار رضا میں شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ نے جو بیان فرمایا جو حالات حاضرہ کے لیے بھی بہت مفید ہے کہ جس میں آٹھویں امام امام علی ابن موسی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایسا عمل بتایا ہے کہ جسے انسان 70 بلاؤں سے محفوظ رہ سکتا ہے. کہ آٹھویں امام نے فرمایا اگر کوئی شخص اس پر عمل کرے گا وہ 70 بلاؤں سے محفوظ رہے گا. شیخ صدوق نے عیون اخبار رضا میں فرمایا کہ آٹھویں امام نے فرمایا جب بھی انسان کھانا کھاتا ہے اور کھانا کھانے کے بعد اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے تو اپنے ہاتھوں کو دھونے کے بعد وہ اپنے ہاتھ میں پانی لے لے کہ جو پیا جا سکے جو پینے کے لائق ہو. وہ پانی لینے کے بعد اس پانی پر ایک مرتبہ جو آٹھویں امام کا مخصوص صلوات ہے مختصر صلوات ہے وہ اس طرح کہ اللہم صل علی علی ابن موسی رضی المرتضی یہ پڑھ کر اس پانی پر دم کریں اور اس پانی کو پی لیں.
आठवें इमाम ने फरमाया है कि अल्लाह इस सलवात के सदके में 70 बलाओं से महफूज रखेगा। सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद की बारगाह में, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले। अज़ान ग्रामी, आप जानते हैं एक सलवात उमूमी है कि जो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर सलवात पढ़ा जाता है, जैसे हम नमाज में पढ़ते हैं अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, और इसी तरह सलवात हर मासूमीन के लिए मखसूस भी वारिद हुआ है। उसी में से आठवें इमाम का भी मखसूस सलवात है कि जिसकी बहुत सारी करामात है। उलमा ने कहा है कि बहुत सारी करामात है, अगर कोई इंसान आठवें इमाम का मखसूस सलवात पढ़े और पढ़ने के बाद दुआ करे, परवरदिगार उसकी दुआ को रद्द नहीं करता है। अगरचे अहले बैत की हर सलवात के बाद दुआ रद्द नहीं होती है, मगर खास तौर से फरमाया आठवें इमाम के नामों में से एक नाम इमाम रऊफ है। इमाम रऊफ के माने यह है कि बहुत जल्दी जिसकी हाजत पूरी होती है वो उसे कहते हैं इमाम रऊफ। तो फरमाया है कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी हाजत बहुत जल्दी पूरी हो जाए तो आठवें इमाम का मखसूस सलवात जो हम ज़ियारत आठवें इमाम में पढ़ते हैं, वो मखसूस सलवात जो आठवें इमाम का है, वो मखसूस सलवात पढ़कर दुआ करें। दुआएं सरीउल इजाबा। अज़ान ग्रामी, आठवें इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मन जलसा मजलिसन युहया फीह अमरुना लम यमुत कल्बहु यौम तमूतुल कुलूब। आठवें इमाम फरमाते हैं कि जो एक मजलिस में बैठे, मजलिस में शिरकत करें, मजलिस को सुने, जिस मजलिस में हमारे अम्र को जिंदा किया जाता हो, आपने शर्त देखो, हर मजलिस में बैठना इबादत नहीं है, बल्कि ऐसी मजलिस जिसमें अहले बैत का अम्र जिंदा हो रहा हो, इमाम ने शर्त लगाई, लम यमुत कल्बु यौम तमूतुल कुलूब। इमाम खुरा रहे हैं कि याद रखो कि अगर तुम ऐसी मजलिस में बैठा करते थे, सुना करते थे, तो याद रखो अल्लाह तुम्हारे दिल को मरने नहीं देगा जिस दिन दिल मर जाएंगे। इससे मुराद रोजे कयामत है कि उस दिन इंसान के दिल मर जाएंगे, सिर्फ वही दिल सीने में तड़पेगा, सीने में भड़केगा, तपिश रखेगा जो अहले बैत के मजालिस में शिरकत किया करते थे जिसमें अम्र अहले बैत को जिंदा किया जाता। अब असल तहरवी कहते हैं कि समय तो अल इमाम अबुल हसन अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम यकूल अहयु अमरना। अब असल हरवी कहते हैं कि मैंने सुना आठवें इमाम ने फरमाया हमारे अम्र को जिंदा करो, हमारे अम्र को जिंदा करो। रहिमल्लाहु मन अहया अमरना। उसके बाद इमाम ने दुआ दी, कहा कि अल्लाह उस पर रहमत नाजिल करे कि जो हमारे अम्र को जिंदा करता है। अल्लाहु अकबर। जाने ग्रामी, आठवें इमाम की दुआ उनके लिए कि जो इमाम फरमा रहे हैं जो हमारे अम्र को जिंदा करता है, अल्लाह उस पर रहमते नाजिल करें, जो हमारे अम्र को जिंदा करता है। कुल तो यबन रसूल अल्लाह कैफा युहया अम्रकुम। अब असल ने कहा कि मैंने मौला से कहा, मौला ए फरजंद रसूल खुदा, कैसे आपके अम्र को जिंदा किया जाता है। जाने ग्रामी देखें, आज कोई इंसान अपने से कोई तफसीर ना करे अहले बैत की, खुद अहले बैत से ही उनके शागिर्दों ने पूछा, मौला बताएं कि आपके अम्र को कैसे जिंदा किया जाता है। तो इमाम ने फरमाया अय यतअल्लमु उलूमना व युअल्लिमुहन नास, हमारे इल्म को हासिल करना और लोगों तक हमारा इल्म पहुंचाना, हमारी मारिफ पहुंचाना, हमारे अहादीस को पहुंचाना, हमारा किरदार पहुंचाना, ये ही हमारा अम्र है और इन्हीं के लिए हमारी दुआएं हैं। और उसके बाद इमाम फरमा रहे फइन्नन नास लौ अलिमु महासिन कलामिना लत्तबऊना। याद रखो, लोग अगर हमारे कलाम के महासिन को यानी खूबसूरती को जब पहचानेंगे तो यकीनन इत्तबा करेंगे, यकीनन इत्तबा करेंगे। इमाम ने फरमाया हमारे अखवाल को बयान करो, इसलिए कि हमारा कौल मोजिजा है, हमारा फेल मोजिजा है, हमारा किरदार मोजिजा है, ये लोगों तक पहुंचाओ, ये पहुंचाओ।
अज़ान गिरामी, यकीनन आज आठवें इमाम से मखसूस दिन है और आपकी मुतालिक गुफ्तगू की जाए, और हम इस बात के कायल हैं कि जब तक इंसान अहले बैत अलैहिस्सलाम के दर पर नहीं आएगा, इनसे नहीं सीखेगा, एक हयात तैयबा नहीं हासिल कर सकता, सोशल डिसिप्लिन हासिल नहीं कर सकता, जब तक कलाम अहले बैत को ना सुने और ना समझे। यही मजालिस सैयद शुहदा है कि जिसके जरिए से अहले बैत अलैहिस्सलाम का अम्र हम तक पहुंचता है। आए चंद अहादीस जो आठवें इमाम ने फरमाए हैं, इसलिए कि आज इमाम का दिन है। हमारे असातिज़ा कहा करते थे कि देखो, जब भी किसी इमाम की शहादत का दिन आए, किसी इमाम की विलादत का दिन आए, तो इमाम अलैहिस्सलाम की तारीख का मुतालिया करो, इमाम के अहादीस का मुतालिया करो। यही बेहतरीन वसीला है इमाम के गम में गम बनाना और खुशी में खुशी बनाना, कि इमाम की मालूमात का हासिल करना यह सबसे पहली सीढ़ी है कि जिसके जरिए फिर इंसान इल्म हासिल होता है, तो इल्म के जरिए फिर मारिफत में इजाफा होता है। चंद अहादीस आठवें इमाम के इरशादात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं कि जिसकी वजह से इंसान की जिंदगी बदल सकती है, इंसान की जिंदगी में तहव्वुल आ सकता है। सबसे पहली हदीस, अबासल्त ने सवाल किया, मौला ईमान किसे कहते हैं? हज़रात ग्रामी आज देखें कि लोग आज ईमान की अपने से कोई तफसीर ना करें, खुद आठवें इमाम से सवाल किया गया, इमाम बताएं ईमान किसे कहते हैं, ईमान क्या है? इमाम ने फरमाया, अन अबासल्त अन अबी सल्त अल हरवी قال سألت الرضا عليه السلام عن الايمان فقال الايمان عقد بالقلب واللفظ باللسان وعمل بالجوارح لا يكون الايمان الا هكذا। इमाम ने फरमाया, अबासल्त याद रखो, ईमान तीन चीजों का नाम है। सबसे पहला قلب में عقد का होना, عقد عقد यानी कहते हैं घीटी को, मजबूत गीटी को अक्द कहते हैं, और इसी इसी से अकीदा आया है। अकीदा उसे कहते हैं कि जिसकी गीटी बड़ी मजबूत होती है उसे अकीदा कहते हैं, और अकीदा अहले बैत से लिया जाता है, अपने से नहीं बनाया जाता। अहले बैत ने जो बताया है कि अकीदा किसे कहते हैं और किस पर अकीदा रखा जाए, इमाम ने फरमाया ईमान इसी का नाम है, अक्दुन बिल कल्ब, के दिल में ईमान इस तरह मोहकम मजबूत हो। और उसके बाद कहा जबान से जाहिर करें, कि लफ्जुन बिल लिसान, के जबान से जाहिर होना। आप देखिए, जहां ईमान कल्ब में होता है इसके लिए जाहिर होना जरूरी है, या जबान के जरिए हो। फिर उसके बाद इमाम ने कहा वल अमल बिल जवारे, और उसके बाद सिर्फ जबानी ईमान ना हो, कि इंसान ये कहे कि मेरे दिल में मेरा मौला है, मेरे जबान पर मेरे मौला है, मगर मेरे मौला के आमाल मेरे जवारे बदन के आसा नहीं बता रहे हैं कि मैं मौला का चाहने वाला हूं, मेरा चेहरा नहीं बता रहा है कि मैं मौला का चाहने वाला हूं। इमाम ने फरमाया ईमान नाम है इन तीन चीजों का, कल्ब में ईमान हो, लफ्ज से जबान से ईमान का इजहार हो, और उसके बाद अमल और जवारे के जरिए ईमान जाहिर करें। मैं अगर मोमिन हूं तो मेरा ईमान जाहिर हो, मेरे चेहरे पे ईमान की अलामतें नजर आए। चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की खिदमत में आकर खादिम ने फरमाया, मौला कुछ लोग दरवाजे पर आए हैं और कह रहे हैं कि आपके शिया है। मौला ने कहा हमारे शिया? मौला खादिम कहता है मौला चौथे इमाम ऐसे दौड़े दरवाजे के करीब कि मैं डर रहा था कि आप कहीं आबा आपके पैरों में ना उलझ जाए और इमाम कहीं जमीन पर गिर ना जाए। इमाम ऐसी तेजी के साथ दरवाजे की जानिब दौड़े, और जैसे ही दरवाजा खोला, जैसे ही उनके चेहरों को देखा, इमाम पलट गए, कहा ये तो हमारे शिया नहीं है। खादिम ने पूछा मौला आपके शिया फिर कैसे होते हैं? इमाम ने कहा हमारे शिया ऐसे होते हैं, उनके चेहरों से ईमान नजर आता है, उनकी पेशानियों पर सजदे के निशान होते हैं, उनके चेहरों पर तखवा नजर आता है, परहेजगारी नजर आती है, ये हमारे शिया होते हैं। इमाम ने कहा कि ईमान जहां कल्ब में होता है, मोहब्बत अहले बैत विलायत अहले बैत कल्ब में होती है, जिस तरह जबान से जाहिर होती है उसी तरह अमल से वाज़े होना चाहिए। अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन का चाहने वाला
उसमें ईमान नजर आए, उसके अमल में ईमान नजर आए, उसके किरदार में अमल नजर आए। ये ना हो कि एक लड़की ये कहे कि मेरे दिल में पर्दा है, मैं पर्दा जाहिर नहीं करना चाहती हूं, मैं बुर्का नहीं पहनती, मेरे दिल में पर्दा है, मेरा दिल पाक है। कहा अगर इंसान का दिल पाक हो तो वही पाकीजगी जाहिर में भी हो। क्या शहजादी का दिल से ज्यादा तुम्हारा दिल पाक है कि जो तुम कह रही हो मेरा दिल पाक है? शहजादी का दिल भी पाक था, शहजादी का अमल भी पाक था। तो शहजादी की चाहने वाली भी ये करके बताएं कि मेरा दिल अगर पाक है तो मेरा किरदार भी उस तरह पाक पाकीजा हो। मैं अगर मेरे दिल में शहजादी की मोहब्बत है तो मेरे अमल से शहजादी का किरदार साबित हो। और एक जवान के चेहरे पे ऐसा चेहरा नजर आए कि ये मौला का चाहने वाला है। ऐसे ना हो कि कहे कि मैं मौला का चाहने वाला हूं, मगर इंसान ये जवान अपने चेहरे पे दाढ़ी को मुड़ा दे कि जो शिम्र इब्ने ज़िलजोशन अपने चेहरे को मुड़ाया करता था। हम शिम्र पे लानत करते हैं मगर शिम्र का अमल अपना लेते हैं। इमाम ने फरमाया ईमान नाम है तीन चीजों का, कल्ब में अक़्द हो, जबान से जाहिर हो, और अमल से जाहिर इजहार हो। आजा और जवारे के जरिए ईमान का इजहार हो। अगर तुम अल्लाह पे ईमान रखते हो तो तुम्हारी सजदे में तुम्हारा सर होना चाहिए। अगर तुम्हारे मौला पे तुम्हें भरोसा है, ईमान है, तो तुम्हारे मौला का किरदार अपना लो कि तुम्हारा मौला एक शब में 1000 रकत नमाज पढ़ा करता था। ज़ानिग्रामी, दूसरी हदीस, आठवें इमाम इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अन अबिल हसन रज़ा अलैहिस्सलाम काला इन अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला अमरुन बिसलासतिन मकरूनुन बिहा सलासतुन। आठवें इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ने तीन चीजों का हुक्म दिया है, तीन चीजों के साथ मकरून करके, यानी पैकेज। आज देखें, आज हम जहां भी जाते हैं कहते हैं पैकेज की बात होती है। दवाखाने में आप किसी पेशेंट को लेके गए तो कहते हैं हॉस्पिटल वाले आपको कौन सा पैकेज चाहिए। एजुकेशन के लिए जाए तो कहते हैं आपको कौन सा पैकेज चाहिए। आप फ्लाइट बुक करने जाए तो पूछते हैं आपको कौन सा पैकेज चाहिए। ज्यारतों पर जाते हैं पूछते हैं कौन सा पैकेज चाहिए। आठवें इमाम ने फरमाया परवरदिगार ने भी तीन पैकेज कुरान में अता किए हैं। तीन चीजों को परवरदिगार ने तीन चीजों के साथ बयान किया है। सबसे पहली चीज फरमाया अल्लाह ने नमाज के साथ जकात का जिक्र किया है। जो शख्स नमाज पढ़े जकात ना दे अल्लाह उसकी नमाज कबूल नहीं करता। अल्लाह ने नमाज के साथ हमेशा जकात को जिक्र किया है, साथ, ये दोनों हमराह है, साथ है। जो जकात नहीं देता, यहां पर जकात बेमाने आम है, जकात वाजिब नहीं है कि जो इंसान पर वाजिब होती है, जो गंदुम पर होती है या जानवरों पर होती है या सोने या चांदी के सिक्कों पर होती है। नहीं, यहां पर जकात से मुराद उमूमी लफ्ज है कि जिसमें खुम्स भी आ जाता है, जिसमें सदकात भी आ जाते हैं, जिसमें अपने खानदान में अपने मोमिनीन में जो मदद करने का जो हम पर वजीफा करार दिया गया। इसलिए कि अल्लाह ने फकत खुम्स और जकात ही नहीं रखा है बल्कि बहुत सारे वजायफ हम पर है, माली वजीफा। तो कुरान में यहां पर जकात से मुराद एक उमूमी है कि इंसान नमाज पढ़ता हो, अल्लाह के सजदे करता हो, मगर माली एतबार से अगर वो पैसा नहीं निकाल सकता अपने जेब से, अल्लाह के दीन पर खर्च नहीं कर सकता, आजादारी सैयदु शोहदा में खर्च नहीं कर सकता, इन मोमिनीन को खिला नहीं सकता, मौला ने फरमाया अल्लाह इसकी नमाज को ही कबूल नहीं करता, चाहे कितने सजदे कर ले, अपनी पेशानी को जख्मी कर ले सजदे कर कर। जब तक तुम जकात नहीं दोगे, तुम खुम्स नहीं दोगे, तुम्हारी नमाज कबूल ही नहीं है। आठवें इमाम ने फरमाया दूसरी चीज कि परवरदिगार दो आलम ने शुक्र को, अपने शुक्र को वालिदैन के शुक्र के साथ बयान किया है। अन अशकुरुली वलि वालिदैक, कुरान मजीद की आयत है कि तुम मेरा शुक्र करते रहो और अपने वालिदैन का। तो आठवें इमाम फरमा रहे अल्लाह ने इसे साथ बयान किया है। जो अल्लाह का शुक्र करे मगर वालिदैन का शुक्र नहीं करता, दर हकीकत में उसने अल्लाह का शुक्र किया ही नहीं, अल्लाह का शुक्र किया ही नहीं, वालिदैन का शुक्रिया अदा करें। अल्लाह ने कहा
میرا شکریہ کہ کمال یہ ہے کہ تمہارے والدین کا شکریہ ادا کرو, میرا میرے ایمان پر کمال یہ ہے کہ تمہارا تم مجھ پر ایمان رکھتے ہو, تو یہ ہے کہ تمہارے ماں باپ تم سے راضی ہو, تمہارے ماں باپ تم سے راضی ہو تو پھر تمہاری عبادت قبول ہے. کہ اللہ نے اللہ کے شکر کے ساتھ والدین کے شکر کو بیان کیا ہے. اور تیسری چیز امام نے فرمایا کہ پروردگار نے تقویٰ کو صلہ رحم کے ساتھ بیان کیا ہے, تقویٰ کے ساتھ صلہ رحم. کہ دیکھو تقویٰ, پرہیزگاری, اللہ سے خوف, اللہ سے ڈرنا, اس کے ساتھ ساتھ صلہ رحم کو بیان کیا ہے. اب اگر کوئی انسان لاکھ متقی ہو جائے, پرہیزگار ہو جائے, مگر صلہ رحم بجا نہیں لاتا, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ روابط نہیں رکھتا, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ روابط کو توڑتا ہے, ان کے ساتھ بد اخلاقی کرتا ہے, تو امام نے فرمایا اس کے تقویٰ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. چاہے وہ لاکھ متقی پرہیزگار ہو جائیں, لاکھ اللہ سے ڈرنے والا ہو جائیں, جب تک صلہ رحم کو نہیں رکھے گا, اپنے خاندان والوں سے رشتہ داری برقرار نہیں رکھے گا. اسلام نے صلہ رحم کو بڑی اہمیت دی ہے, ہم نے عشر غلام صلہ رحم پر مفصل بحث کی ہے, اس کی جو فضائل بیان کیے ہیں, کیا فضیلتیں ہیں, اور قطع رحم کے کیا نقصانات ہیں, کیا عذاب ہے, ہم نے عشر غلام مفصل بیان کیا ہے. یہاں پر آٹھویں امام کی حدیث میں آپ نے فرمایا تیسری چیز جو اللہ نے مقرون بیان کیا ہے ساتھ تقوی کے ساتھ صلہ رحم. انسان جب تک متقی نہیں بن سکتا جب تک صلہ رحم بھی نہ کریں, صلہ رحم بھی نہ کریں رشتہ داروں کے ساتھ رابطہ. ایک شخص آتا ہے رجب علی خیاط, شیخ رجب علی خیاط بہت بڑی شخصیت تھی تاریخ کی, عارف باللہ تھے, خیاط تھے, ٹیلر, خیاط کہتے ہیں فارسی میں ٹیلر کو جو سیتے تھے, ان کا کام ہی تھا, یہ ٹیلرنگ کرتے تھے, سیاہ کرتے تھے. اللہ نے ان کے دل کی پاکیزگی کو دیکھ کر ایسی برزخی آنکھیں عطا کر دی, ان کے زبان میں اثر دے دیا, ان کی دعاؤں میں اثر دے دیا. ان کا ایک واقعہ نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص کہتا ہے میں شیخ رجب علی خیاط کے ساتھ قبرستان گیا کسی ایک شخصیت کی تدفین کے لیے. اس کے بعد جب تدفین مکمل ہو گئی, ہم فاتحہ پڑھ کر جب واپس باہر نکل رہے تھے تو ایک مرتبہ شیخ رجب علی خیاط رک گئے, رک کر اس شخص سے پوچھنے لگے کہ کیا اس قبرستان میں تیری ماں کی قبر ہے؟ اس نے کہا ہاں اس قبرستان میں میری ماں کی قبر ہے. تو شیخ رجب علی خیاط نے کہا کہ برزخ میں تیری ماں گلا کر رہی ہے کہ میرا بیٹا قبرستان تک آیا مگر میری قبر پر فاتحہ پڑھنے نہیں آ رہا ہے, تو کیوں اپنی ماں کی قبر پر نہیں جاتا؟ اس نے کہا مجھے معاف کیجئے, کیونکہ آپ کے ساتھ میں تھا تو میں آپ کے وقت میں خلل نہیں ہونا بول کر میں واپس چلا جا رہا تھا. کہا نہیں نہیں, جاؤ جا کر ماں باپ کی قبر پر فاتحہ پڑھا کرو, یہ منتظر ہوتے ہیں. جیسے کوئی ان کا عزیز, ان کی اولاد قبرستان میں قدم رکھتی ہے, ماں باپ کو معلوم ہو جاتا ہے. یہ مت سمجھو کہ مرنے کے بعد انہیں کچھ معلوم نہیں ہوتا. خزانہ گرامی, مرنے والا مرحوم روحیں انتظار کرتی ہیں. چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب تم قبر پر جاتے ہو تو اس قدر خوشحال ہوتے ہیں جیسے زندہ خوش ہوتے ہیں, ویسے روحیں قبروں میں خوش ہوتی ہیں کہ میرا بیٹا میری قبر پر آیا, میرا کوئی عزیز میری قبر پر آیا. چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب تم قبر پر فاتحہ پڑھو تو اپنی انگلیوں کو اس طرح قبر پر رکھو. امام نے حتیٰ فاتحہ پڑھنے کا طریقہ سکھایا. اس کے بعد امام نے کہا کہ جب تم فاتحہ پڑھ کے اٹھتے ہو تو وہ روح کہتی ہے کہ ابھی تھوڑا بیٹھ جا, ابھی تو مانوس ہو رہا تھا, ابھی میں تجھ سے مانوس ہو رہا تھا, انس پیدا کر رہا تھا. کہ جب تو جاتا ہے تو ایسے وہ گلا کرتے ہیں کہ جیسے کوئی مسافر کو رخصت کر رہے ہیں. ذرا گرامی, میری گفتگو اموات کے اوپر نہیں ہے, یقیناً اس کے اوپر بھی مفصل گفتگو چاہیے کہ کس قدر اہمیت ہے مرحومین کی خبروں پر جانے کی فضیلتیں. شیخ رجب علی خیاط, آپ کے پاس لوگ آیا کرتے تھے اپنی مشکلات کو لے کر کہ میری یہ مشکل ہے, میرے لیے کوئی دعا بتائیے, کوئی تعویذ بتائیے. ایک شخص آتا ہے, آنے کے بعد کہتا ہے شیخ رجب علی خیاط سے کہ میری تجارت میں مجھے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے, ایسے لگتا ہے کہ یہ معاملہ بالکل قریب آ چکا ہے کہ جیسے اس کا فائدہ مجھے حاصل ہو جائے میں کامیاب ہو جاؤں, مگر یہ ہوتے ہوتے یہ معاملہ ختم ہو جاتا. تو بتائے کہ وجہ کیا ہے,
कोई तावीज बताएं, कोई दुआ बताएं। शेख रजब अली खयात ने एक मरतबा उसको गौर से देखा और देखने के बाद सवाल किया कि बता तेरे रिश्तेदारों में तू किसी से नाराज तो नहीं है, वो तुझसे नाराज तो नहीं है। उसने गौर किया, कहा कि हाँ मेरा एक चचा है कि जिसे मैं नाराज हूं और हमारे दरमियान इख्तलाफ हो गया है। तो शेख रजब अली खयात ने कहा यही वजह है तेरे रिस्क के दरवाजे बंद हो गए हैं, जाकर अपने चचा की रिजायत हासिल कर, रिजायत हासिल कर, इसलिए कि आज तेरी कामयाबी में जो आड़े भी आ रही है यही कतए रहम है। शेख रजब अली खयात ने कहा जाकर अपने रिश्तेदार से सिले रहम बरकरार कर। वो कहता है कि मैं गया जाकर मस्जिद में, मेरा चचा जो नमाज पढ़ा करता था उस मस्जिद में गया, जब मेरा चचा बाहर निकल रहा था तो मैं जाकर मेरे चचा की जूतियों को मैंने जुफ्त करके आपके पैरों के सामने रख दिया। जैसे ही मैंने ये किया मेरा चचा मेरे सर पर हाथ रख दिया और कहा बेटा जीता रहे, कामयाब हो। बस इतना कहना था, हमारे दरमियान इख्तलाफ खत्म हो गया, मोहब्बतें बढ़ गई, उसके बाद मेरे रिस्क में ऐसे बरकत होने लगी, फिर कभी मैं मोहताज नहीं हुआ। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारे, अल्लाहुम्म सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ान इकरामे आठवें इमाम ने फरमाया कि तक़वे के साथ सिले रहम, कि तुम फकत ऐसे मुत्तकी मत बन जाओ कि घर में बैठे हुए हो, रिश्तेदारों से कोई राबता नहीं, ऐसे तक़वा का कोई फायदा नहीं। कहा मुत्तकी वही है कि जो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे रवाबित बरकरार रखे। उसके बाद आखिरी हदीस पांचवें इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मिन अलामातिल फकीह अल हिल्म वल इल्म वस्समत। कि देखो फकीह के माने जो लुगत में कहा जाता है यानी समझदार, यानी समझदार इंसान। इमाम ने फरमाया समझदार इंसान की अलामतें ये है कि वो हिल्म रखता हो, इल्म रखता हो और समत रखता हो। हिल्म यानी सब्र बुर्दबारी कहते हैं, इल्म कहते हैं नॉलेज को, और समत कहते हैं खामोशी को, सुकूत, सुकूत का इख्तियार करना। इमाम ने कहा कि सुकूत खामोशी इख्तियार करो। खुद इमाम ने इस हदीस में फरमाया इसकी फजीलतें क्या है, असमत इन्नसमत बाबुन मिन अबवाबिल हिकमा। याद रखो खामोशी हिकमत के दरवाजों में से एक दरवाजा है। जिस तरह पैगंबर अकरम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीन बाबुहा, कि देखो मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है, और ये ऐसा इल्म है कि जिसका दरवाजा फकत अली है, अली के दर से आना होगा, इस चौखट की बरकत को समझना होगा। जब तक दरवाजे पर नहीं आओगे शहर तक नहीं पहुंच सकोगे। इमाम ने फरमाया खामोशी हिकमत का एक दरवाजा है, हिकमत के सर चश्मे खुल जाते हैं, इंसान खामोशी अपना है सुकूत। उसके बाद फरमाया इन समता यक्सबुल मोहब्बता, के खामोशी के जरिए मोहब्बतें जल्ब होती हैं, मोहब्बतें जल्ब कर सकता है। इन्नहु दलीलुन अला कुल खैर, और खामोशी हर नेकी का एक रास्ता है, नेकी हासिल होने का रास्ता है खामोशी। आप देखें आज दुनिया में आज मुश्किलात जो पैदा होती है इंसान की, इसी जबान से, सास बहू के दरमियान झगड़े इख्तलाफ शुरू होते हैं इसी जबान के जरिए, कि अपनी जबान को काबू में रखो। मियां बीवी के दरमियान इख्तलाफ शुरू होते हैं इसी जबान की वजह से, कि जबान पर कंट्रोल नहीं है। भाइयों में, रिश्तेदारों में इख्तलाफ पैदा होते हैं इसी जबान की वजह से। चौथे इमाम ने फरमा अगर हमारे चाहने वाले जबान पे कंट्रोल कर ले, हम इनकी शफात के जामिन हैं, यानी दूसरे गुनाह बख्शा देंगे अगर फकत ये अपनी जबान पे कंट्रोल कर ले। इसलिए कि सबसे ज्यादा गुनाह जो इंसान करता है इस जबान के जरिए करता है। उलमा ने बहुत सारी किताबें लिखी है फकत जबान के गुनाहों पर, कि जबान के क्या क्या गुनाह है, कि जबान क्या क्या गुनाह करती है। कहा गया है कि इंसान के तमाम बदन के आजा और जवारे, ये तमाम आजा जवारे जब एक मकाम पर जमा होते हैं, एक दूसरे से अहवाल कुर्सी करते हैं, और जबान आकर इनसे पूछती है कि क्या हाल है आप लोगों का, तो सारे बदन के आजा और जवारे जबान से कहते हैं अगर तुम खामोश रहो हम सब खैर है, हमारी खैरियत तुम्हारी खामोशी में है, तुम्हारे सुकूत में है, जहां पर तुम तजावुज करते हो हमारी खैर नहीं होती।
ज़ाने ग्रामी, ज़बान पे कंट्रोल। अगर इंसान जिंदगी में इस खामोशी को अपनाए और सुकूत को अपनाए कि सब्र करें, तहमुल करें खामोशी के, इसलिए कि शैतान वसवसे पैदा करता है, भटकाता है, जहन में बातें डालता है कि ये बोलो, वो याद दिलाओ कि उस वक्त तुमने क्या किया था, उस वक्त तुमने क्या किया था, मैंने क्या किया। कहा इमाम ने कहा कि खामोशी बेहतरीन इलाज है मोहब्बतें जल्द करने का, और खैर का बेहतरीन रास्ता है कि रास्ता खुल जाता है इंसान की जिंदगी में खैर के लिए, खामोशी अपना है, सुकूत अपना। इमाम ने कहा कि समत असमत की इस कदर अहमियत है, खामोश सब कर खामोश बैठे, बड़ों के सामने छोटे, अगर बड़े बुजुर्गों ने अगर कोई कुछ कह भी दिया हो तो सुकूत अख्तियार करें, अगर सास ने बहू को कुछ कह दिया हो, बहू के माँ बाप को कुछ कह दिया हो, बुरा भला कह दिया हो, बहू खामोश रहे, सुकूत करे, खामोशी अख्तियार, इसलिए कि उसे अपनी जिंदगी बचाना है, उसे अपने शौहर के साथ जिंदगी गुजारना है, खामोशी अपना, खामोश रहे, सब्र करे, तहमुल करे। इमाम ने फरमाया खामोशी बेहतरीन वसीला है मोहब्बतें जल्ब करने का। हज़ारे ग्रामी आठवें इमाम ने फरमाया कि जो मेरी जियारत को आएगा मैं तीन मकामात पर उसकी मदद के लिए आऊंगा, कि जो बड़े सख्त मरहले होंगे, बड़े सख्त मरहले होंगे, जो मेरी जियारत को आएगा मैं उसके लिए तीन मकामात पर उसकी मदद को आऊंगा। सबसे पहला मौका जब नामे आमाल दिए जाएंगे, किसी को दाहिने हाथ में और किसी को बाएं हाथ में, और आप जानते हैं कि जिसे दाहिने हाथ में राइट हैंड में जिसको नामे आमाल दिया जाएगा वो कामयाब है, वो कामयाब है, और जिसे बाएं हाथ में नामे आमाल दिया जाएगा वो नाकाम है, वो फेल है, वो बदबख्त है। इसलिए कहा गया है कि वजू करते वक्त जब इंसान चेहरे पर पानी डाले तो दुआ करें कि परवरदिगार मेरे चेहरे को नूरानी कर देना जब चेहरे सियाह हो जाएंगे, और जब हाथ पे पानी डालो तो दुआ करें कि परवरदिगार मेरा नामे आमाल मेरे दाहिने हाथ में देना, और जब बाएं हाथ पर पानी डालें तो कहें कि परवरदिगार हरगिज मुझे उनमें से करार ना देना कि जिसका नामे आमाल बाएं हाथ में दिया जाएगा। जानिग्रामी ये अहले बैत ने हमें क्यों सिखाया, ताकि हमें रोजे कयामत को याद दिलाएं, और यही फजीलत है कि जो दुआए वजू जो पढ़ी जाती है अगर अरबी में याद ना हो तो आप इसका तर्जुमा पढ़ लिया करें अल्फाज, इसलिए कि अल्लाह हमारे हमारे अल्फाज को समझता है। कि अगर हम जिंदगी में काम करते रहें तो रिवायतों में है कि जो दुआ की वजू पढ़ा करता है वो हमेशा कामयाब होगा, अल्लाह उन चेहरों में से रखेगा कि इसका चेहरा नूरानी होगा, और उसे नामे आमाल उसके दाहिने हाथ में से लेने वालों में करार दे देगा, इसलिए कि वो जब भी वजू करता है ये दुआ किया करता था। तो आठवें इमाम ने फरमाया सबसे पहला मौका मैं अपने जाहिर की मदद के लिए आऊंगा कि जब नामे आमाल दिए जाएंगे, मैं आऊंगा आकर मेरे जाहिर की मदद करूंगा। उसके बाद दूसरा मरहला इमाम ने फरमाया जब पुले सिराज से गुजारा जाएगा, उस दूसरे मकाम पर कि बड़ा सख्त मरहला होगा पुले सिराज से, कि बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज, ये पुले सिराज की तौसीफ की गई है इस कदर कि यहां से गुजरना आसान बात नहीं है। इमाम ने फरमाया मैं अपने जाहिर की मदद के लिए आऊंगा ताकि इस मरहले से भी उसे गुजारूंगा। और तीसरा आपने कहा कि तीसरा मौका उस वक्त के जब मीजान लगाया जाएगा और आमाल तोले जाएंगे, आठवें इमाम ने फरमाया मैं अपने जाहिर की मदद के लिए आऊंगा और उसकी मदद करूंगा। जानिग्रामी बड़ी फजीलत है आठवें इमाम की जियारत की, बड़ी ताकीद आई है जो तमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम की जियारतों में जिस कदर ताकीद सैयद शोहदा की जियारत के लिए आई है उसी कदर ताकीद आठवें इमाम की जियारत के लिए आई है। बल्कि रिवायत में है कि रोज़े क़यामत में जब ज़ायरीन को हदीये तोहफे दिए जाएंगे तो सबसे ज्यादा तोहफे और हदाया उन्हें मिलेंगे कि जो आठवें इमाम के ज़ाहिर होंगे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले। हज़ारे ग्रामी इस कदर इमाम रऊफ है आठवें इमाम कि एक वाकया शेख अब्बास कुम्मी किताब फवायद रज़विया में जा करामात और मुजिजात आठवें इमाम के नकल करते हैं, इस किताब में इस वाकये को दर्ज करते हैं शेख अब्बास कुम्मी के सरकीस
ایک مشہد مقدس کے سرحدوں سے بہت دور ایک علاقہ, وہاں سے قافلہ آتا ہے آٹھویں امام کی زیارت کے لیے, اور اس قافلے میں ایک نابینا شخص ہوتا ہے جس کا نام ہے حیدر قلی. نابینا ہوتا ہے, وہ دیکھ نہیں پاتا, وہ شخص بھی اس قافلے میں ہوتا ہے. یہ جب قافلہ زیارت کے لیے آتا ہے, انہوں نے زیارتیں کر لی, زیارتیں کرنے کے بعد جب یہ قافلہ واپس لوٹنا چاہتا ہے اور مشہد مقدس سے ایک گھنٹے کا فاصلہ یہ دور ہو چکے تھے, جب دور ہو گئے وہاں پر قافلے کو روکا گیا تاکہ کچھ آرام کر لیں اور کچھ کھا لیں پی لیں, تو وہاں پر کچھ جوانوں نے کہا کہ آؤ ہم یہاں پر کچھ تفریح کرتے ہیں, ذرا کچھ ٹائم پاس کرتے ہیں, یہ حیدر قلی جو نابینا ہے اس سے مذاق کریں گے تاکہ ہمارا ٹائم پاس ہو جائے. یہ جوانوں نے آپس میں طے کر لیا, طے کر کے آ کر حیدر قلی کے اطراف بیٹھ گئے, بیٹھ کے ایک دوسرے سے گفتگو کرنے لگے کہ بھائی تمہیں وہ سبز کاغذ ملا؟ تو دوسرے نے کہا ہاں مجھے ملا. تیسرے سے پوچھا بھائی تمہیں ملا؟ تو تیسرے نے بھی کہا ہاں مجھے بھی ملا. تو حیدر قلی نے پوچھا کہ آپ لوگ کس چیز کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں؟ کہا کیا تمہیں نہیں ملا؟ اس نے کہا کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں, مجھے کچھ نہیں ملا. کہا وہی سبز برگا یعنی سبز کاغذ جو آٹھویں امام جو زری سے باہر تشریف لائے تھے اور ہم سب کو بانٹے, ہم سب کو تقسیم کرے, کہ جس پہ لکھا ہوا ہے امان نامہ, کہ جو قبر میں ہم اپنے ساتھ کفن میں ساتھ لے جائیں گے, پھر کوئی عذاب نہیں ہوگا, کوئی سوال و جواب نہیں ہوگا, تمہیں نہیں ملا؟ اس نے کہا نہیں مجھے نہیں ملا. بس یہ کہنا تھا کہ ایک مرتبہ حیدر قلی سوچنے لگا اور رونے لگا, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور کہنے لگا مولا آپ بینا اور نابینا میں بھی فرق کرتے ہیں, مولا میں نابینا تھا مگر آپ کا چاہنے والا تھا, مولا مجھے بھی امان نہ بچائے, مولا آپ نے مجھے کیوں امان نامہ نہیں دیا؟ وہ رونے لگا, اس قدر روتا رہا, ایک مرتبہ وہ اٹھا, اٹھ کر جانے لگا تو جوانوں نے پوچھا کہ کہاں جا رہے ہو؟ کہا میں مولا کے پاس مشہد واپس جاؤں گا, جا کر امان نامہ مولا سے لے کر واپس آؤں گا. انہوں نے کہا بھائی رک جا, ہم نے مذاق کیا, کوئی امان نامہ مولا نے نہیں دیا کہ مولا کیسے زری سے باہر آئیں گے اور مولا کیسے سبز برگا سب کو دیں گے, بھائی ہم مذاق کر رہے تھے, ہم ٹائم پاس کر رہے تھے. کہا نہیں نہیں تم لوگ مجھے روکنا چاہتے ہو, میں جاؤں گا میرے مولا سے امان نامہ میں لے کر واپس آؤں گا. یہ کہہ کر وہ چلا گیا. یہ جوانوں نے بڑی روکنے کی کوشش کی مگر وہ نہیں رکا. ہزار گرامی کہتے ہیں کبھی کسی کے عقیدے سے نہیں کھیلنا چاہیے, کبھی کسی کے عقیدے کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے. اہل بیت علیہ السلام پر ہمیں عقیدہ ہے, ہمیں ایمان ہے میرے مولا پر. زانی گرامی ایک مرتبہ وہ کہتے ہیں جوان وہ چلا گیا, ہم پریشان ہو گئے کہ بھائی ہم نے یہ کیا کر دیا, اب یہ نہیں معلوم یہ واپس کب آئے گا, یہ قافلہ اگر چلا گیا تو یہ رہ جائے گا. بس یہ بات آپس میں کر ہی رہے تھے کہ حیدر قلی واپس آنے لگا. جیسے ہی واپس آنے لگا یہ لوگوں نے دیکھا کہ حیدر قلی واپس آ رہا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک امان نامہ ہے, ایک سبز نامہ ہے, کاغذ ہے. انہوں نے پوچھا ہے حیدر قلی یہ کیا لے کر آ رہے ہو؟ کہا کہ میں جیسے ہی تھوڑی دور گیا میں نے آواز سنی کہ کوئی گھوڑے سوار قریب آ رہا ہے اور آ کر کہنے لگا اے حیدر قلی واپس چلا جا, ہم خود مشہد سے تیرے لیے آئے ہیں, تیرے لیے امان نامہ لائے ہیں, اے حیدر قلی یہ سبز نامہ لے کر واپس چلا جا. مولا نے خود میرے ہاتھ میں امان نامہ تھمایا اور مولا واپس چلے گئے. جب جوانوں نے اس نامے کو کھولا دیکھا اس میں لکھا ہوا تھا حاضر امان من ابن رسول اللہ علی ابن موسیٰ رضا, یہ امان نامہ ہے فرزند رسول خدا علی ابن موسیٰ رضا کی جانب سے. ازان گرامی جوان رونے لگے, کہا ہم مذاق کر رہے تھے مگر مولا نے اسے حقیقت بنا دیا. ازان گرامی دیکھیں یہ ہے امام رعوف, امام رعوف کہ جس کی بارگاہ سے کوئی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا. اذان گرامی آپ جانتے ہیں اس امام کا لقب ہے غریب الغربا, غریب الغربا آپ کا لقب ہے. جب آپ سے پوچھا گیا کہ غریب الغربا
आपको गरीब गुरबा कहा गया है। आप जानते हैं अरबी में गरीब गरीब उसे कहते हैं कि जो अपने वतन से दूर मर जाता है, जिस पर कोई रोने वाला नहीं होता। निगरामी एक मशहद का जाहिर आता है, आने के बाद आठवें इमाम के हरम में जब ये जियारत नामा पढ़ता है और कहता है अस्सलाम वालेकया गरीब अल गुरबा, रोने लगता, गिरिया करता है, बेसाख्ता रोता है। उसके बाद फिर से जुमला पढ़ने लगता है अस्सलाम वालेकया गरीब अल गुरबा, बेसाख्ता रोने लगता है, चीख कर रोता है। खादिमों ने इससे पूछा कि भाई तो इस कदर इसी जुमले पे रो रहा है, आखिर वजह क्या है? तो उसने कहा कि मैं मदीने से आया हूं, मैंने वो खबरें देखी है कि जो खबरें टूटी हुई है, मैं जब मौला के हरम को देखता हूँ, ये शान और शौकत देखता हूँ, मौला की जरी देखता हूँ, ये जाहिर देखता हूँ, ये चिराग देखता हूँ, मैं कहता हूँ मौला आपकी खबर पर जरी बनी हुई है, मौला आपकी खबर पर तावीज मौजूद है, मौला आपके जाहिर मौजूद है कि जो आपकी जियारत करते हैं, मौला आपके हरम में ये गुंबद बना हुआ है जो आलीशान गुंबद है, मौला आपके हरम में ये चिराग रोशन है, कभी तारीकी नहीं होती, मगर मौला मदीने में कुछ खबरें आपकी मादर गिरामी की खबर जन्नतुल बकी की खबरें टूटी हुई खबरें, कोई जाहिर मौजूद नहीं, कोई चिराग जलाने वाला नहीं, कोई कब्र पर जरी नहीं है, ना तावीज है, ना गुंबद है। मौला मैं जब ये जुमला पढ़ता हूँ अस्सलाम वालेकुम या गरीब अल गुरबा, तो मैं ये सोचने लगता हूँ मौला आप गरीब अल गुरबा है या मदीने के मासूमीन गरीब अल गुरबा। हाजिजाने गिरामी, आठवें इमाम को गरीब उल गुरबा कहा गया है, इसलिए कि इमाम अकेले तन्हा उस दारे दुनिया से गुजर गए, जहर दगा से इमाम को शहीद कर दिया गया। अजान ग्रामी जरा सोचें कि जब इमाम को जहर दिया गया, अब्बास सर्द कहते हैं कि मैंने देखा कि इमाम बिस्तर पर तड़प रहे हैं, और ऐसे तड़प रहे हैं कि जहर का असर है कि इमाम की रूह बस परवाज करना चाहती है, मगर बार बार इमाम दीवार की जानिब, कभी दरवाजे की जानिब देखते हैं। एक मर्तबा इमाम ने आखिरी सलाम कहने लगे, मैंने अबासल कहते हैं मैंने देखा कि एक जवान के जो 8 साल का जवान बच्चा है वो कमरे में दाखिल हुआ। मैंने कहा कि जवान आप कैसे कमरे में दाखिल हुए? इसलिए कि कमरे के दरवाजे पे कुफ्र लगा हुआ था। तो उस जवान ने कहा कि जो परवरदिगार ने मुझे मदीने से मर्व पहुंचाया है, खुरासान पहुंचाया है, उसी परवरदिगार ने मुझे इस कमरे में दाखिल किया है। ऐ अबासल, मैं मोहम्मद तकी जवाद हूं, मैं अपने बाबा के गुस्लो कफन के लिए आया हूं। हाजिजाने गिरामी, इमाम जवाद ने अपने बाबा का सर अपने गोद में लिया, बेसाख्ता गिरिया करने लगे। एक मर्तबा अबासल कहते हैं इमाम जवाद ने अपना चेहरा, अपना रुखसार आठवें इमाम के रुखसार पर रख दिया, इस कदर रोने लगे। हाँ, इमाम रजा रोने लगे, इमाम जवाद रोने लगे, इसलिए कि ये वक्त फुरकत है। अरे करबला में भी एक बाप अपने बेटे के रुखसार पर रुखसार रख दिया। हाँ, इमाम हुसैन ने अपना रुखसार अली अकबर के रुखसार पर रख दिया, जब अली अकबर की रूह परवाज कर रही थी। आज़ीज़ाने गिरामी, इमाम जवाद अलैहि सलाम ने आठवें इमाम को गुस्ल कफन दिया और आपकी तदफीन आपने अपने हाथों से अंजाम दी। मैं कहूंगा मौला आपने अपने बाबा को अपने हाथों से कब्र में लिटाया, आपने अपने बाबा के चेहरे को क़िबला रुख किया। यकीनन अज़ाने गिरामी, इमाम जवाद को एक करबला का बेटा याद आया होगा कि जो 3 दिन बाद अपने बाप को दफन करने के लिए आया था। हाँ, सैयद सज्जाद ने अपने बाप को कैसे दफन किया? अरे हसीर में जनाजे के टुकड़ों को जमा किया गया, इसलिए कि हुसैन के जनाजे पे घोड़े दौड़ाए गए।
इमाम हुसैन का लाशा पामाल हो गया। अरे एक घोड़े सवार जिसने इमाम हुसैन की लाश को पामाल कर दिया, वो मैं एक मर्तबा आकर कहता है उमर साद मुझे एक बेहतरीन इनाम तुझसे चाहिए। उमर साद ने कहा बता के तूने क्या किया कि मैं तुझे बेहतरीन इनाम दूं। उसने कहा मैंने हुसैन के जिस्म के उस बदन के हिस्सों को मैंने तोड़ा है कि जब वो टूट रहे थे तो आवाज आ रही थी। उसने कहा मैंने हुसैन के बदन पे अपने घोड़े को ऐसे दौड़ाया कि अरे जब जैनब भाई के बदन को देखेगी अरे हरगिज नहीं पहचान पाएगी। अरे जैनब जब भाई के जनाजे पे आई कहने लगी अंताखी क्या तू ही मेरा भाई हुसैन। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौमिज जालिमीन وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। बारिला परवरदिगार हम से जिक्र खलील को कबूल फरमा। परवरदिगार हमें कोई गम न दे सिवाय गमे हुसैन के। परवरदिगारा जो मोमिनीन अलील है बीमार है जो इल्तिमास से दुआ कही गई है बिलखसूस डॉक्टर जफर जाफरी की वालिदा को सेहत कामिला व आजिला इनायत फरमा। इनकी वालिदा का साया इनकी औलाद पर कायम व दायम फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का दुनिया में जहां जहां मोमिनीन मोमिनात है उन सब की जान माल इज्जत आबरू दीन और ईमान की हिफाजत फरमा। जल्द से जल्द इस कोरोना वायरस का खात्मा फरमा। परवरदिगारा वो हमारी अमन व अमनियत हमें वापस लौटा दे। तेरे आठवें इमाम इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में परवरदिगार हम सबको ज़ियारत अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम नसीब फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमें ज़ियारत अरबईन इमाम हुसैन के हरम में करने की तौफीक नसीब फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का मकामात मुकद्दसात की बिलखसूस आज़ादारान इमाम हुसैन की ज़ायरीन इमाम हुसैन की हिफाजत फरमा। उलमाए आला मराज इकराम का साया हमारे सरों पर कायम दायम फरमा। दुश्मनान अहले बैत दुश्मनान इस्लाम दुश्मनान आज़ादारी को नीस तो नाबूद फरमा। इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा। हमें अपने इमाम के आवान व अंसार में शुमार फरमा। आपसे दरख्वास्त एक मरतबा सूरह हम्द तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा के इन मरहूमीन के लिए साल फरमा। ज़ाकिरा प्रोफेसर डॉक्टर ज़किया सुल्ताना साहिबा मौलवी गुलाम हैदर साहब क़िबला सैयद नूरुल हसन जाफरी बानी अशुरखाने हजरत अब्बास हुमायूं नगर जैन हैदर जो 17 साल का जवान जिसका इंतकाल हुआ है इन अफराद के लिए और जुमला मोमिनीन मोमिनात के लिए साल फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد وآله الطاهرين ماتم حسين Hussein, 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 Hussein. Zainab, Madine jaati hai, kya kya liye huye? Zainab, Madine jaati hai, kya kya liye huye? आँखों में करबला का नजारा लिए हुए एहसास में हुसैन का लाशा लिए हुए अशकों में उन्हें सब में तमन्ना लिए हुए अशकों में खून जख्मे तमन्ना लिए हुए अब्बास के अलम का फरेरा लिए हुए जैनब
मदीने जाती है क्या क्या दिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या दिए हुए, दागों में आग आग में उठता हुआ धुआं, मानिंदे मौज आंख से आंसू रवा रवा, बाजू करिश्मान के उभरे हुए निशान, बाजू परिश्मान के उभरे हुए निशान, सीने में जख्म मर गए सकीना दिए हुए सेना, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए, तीरों से चाक चाक है सरवर का पैरहन, अब्बास के लिपास वो अकबर का पैरहन, डूबा हुआ है खून में असगर का पैरहन, डूबा हुआ है खून में असगर का पैरहन, बानों के शीर खार का झूला लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए, गर्दन का तौके आबदे मुस्तर की बेड़ियां, कुछ बेड़ियों के दाग तो दुर्रों के कुछ निशान, छीनी हुई सकीन के कानों की बालियां, छीनी हुई सकीन के कानों की बालियां, नन्नी सी एक बच का सदमा लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए, मदीने जाती है अंजुमन भी नहीं लिए हुए, करबो बला में लुट गया गुलजार पंजतन, पामाल दस्त की में हुआ दिल बरे हसन, पहने हुए हैं बेबकी पोशाक एक दुल्हन, पहने हुए हैं बेबकी पोशाक एक दुल्हन, खासिम बने के माते का सेहरा लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए ज़ैनब, मदीने जाती है क्या क्या लिए हुए, हुसैन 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 हुसैन।
السلام علیکم یا اہل بیت نبوتی و مأذن الرسالات جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولا ابن مولایا یا غریب الغربا سلطان الفلسن یا علی ابن موسی رضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا ابن الزہرا یا صاحب اسر الزمان علمان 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 یا خلیفۃ الرحمان یا امام انس و جان مظلمان. السلام علیکم یا بقیۃ اللہ فی الارض ہے یا قائم آل محمد اجل اللہ تعالی فرجک وصلی اللہ تعالی مخرجک و ظہورک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم ولا ان ادوم.